नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप Vivo T3 Pro 5G मोबाइल में आप किस तरीके से रिंगटोन को चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों, रिंगटोन चेंज करना बहुत ही सिंपल होता है। सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग में जाना है और सेटिंग में आने के बाद ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे तो इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। तो नीचे की तरफ आ जाना है, यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगा फ़ोन रिंगटोन, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देख पा रहे हो काफ़ी सारे रिंगटोन्स आपको दी गई। इनमें से जो भी आपको पसंद आती है उसको बस सेलेक्ट कर देना है, तो आपकी रिंगटोन सेट हो जाएगी। उसके अलावा अगर कस्टम रिंगटोन यानी कि कोई भी आपके मेमोरी में गाना पड़ा हुआ है उसको सेट करना चाहते हो तो इस पे जाइए और यहाँ पर जो भी आपका गाना पड़ा होगा वो दिख जाएगा, उसको आप सेलेक्ट कर दीजिएगा तो आपका वो भी सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपनी मनपसंद की रिंगटोन को चेंज कर सकते हो।